दोस्तों ये है जॉन वेन कस्टम 1911। दोस्तों ये 177 कैलिबर की एयरगन है जो 177 कैलिबर के बीबीज फायर करती है। नो लाइसेंस नीडेड ऑल ओवर इंडिया। दोस्तों वैसे इसमें ये नॉर्मल प्लास्टिक की ग्रिप्स आती हैं कुछ इस तरह की, पर इसमें हमने एक कस्टम गोल्ड प्लेटेड ब्रास ग्रिप्स लगाई हैं। एंड इसके बाद इसकी लुक देखो दोस्तों कितनी ज़्यादा सही आती है। 177 कैलिबर के बीबीज फायर करती है। नो लाइसेंस नीडेड ऑल ओवर इंडिया। किसी भी मेरे भाई ने बाय करनी है तो आप हमें व्हाट्सएप करके या फिर डायरेक्टली हमारी वेबसाइट से बाय कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी कर दी जाएगी विद इन 7 days एंड कैश ऑन डिलीवरी इज़ ऑल्सो अवेलेबल। थैंक्स फॉर वॉचिंग।